हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू अनदर वीडियो। तो सो गाइस, मेरा नाम है मिस्टर रंजन और आप देख रहे हैं 2 एक्सपेरिमेंट फैमिली केयर से। सो गाइस, जो आज का एक्सपेरिमेंट हम करने वाले हैं, सो गाइस एक्सपेरिमेंट नहीं होने वाला है। सो गाइस, आज हम आपको कीबोर्ड होता है ना, जो हम लोग कंप्यूटर और लैपटॉप में लगाकर कीबोर्ड से हम लिखते हैं, टाइपिंग करते हैं, उसी को हम आज ग्राइंडर मशीन से काट कर देखने वाले हैं। सो उसका अंदर का रिएक्शन कैसा होने वाला है। तो चलिए आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, आप ऐसा घर पे करने की कोशिश मत कीजिएगा। जो हम लोग करते हैं आप जानते हो कैसा एक्सपेरिमेंट करते हैं। सो गाइस, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनाते रहते हैं। तो हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए कि आने वाले हर एक वीडियो आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो चलिए आज की इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं बिना कुछ देरी के। सो गाइस, कीबोर्ड को काटेंगे तो कैसा रिएक्शन निकल के आने वाला है। सो गाइस, चलिए आज की इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू। आपने देखा किस तरह से हमने कीबोर्ड के अच्छी तरीके से कटिंग किया, तो ग्राइंडर मशीन से कितना अमेजिंग तरह से उसका रिएक्शन निकला। सो गाइस, जो कीबोर्ड था तो गाइस किस तरह से उसमें पार्ट बना था, तो आप देखकर चौंक गए होंगे। तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो बनाते रहते हैं। सो गाइस, हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए कि आने वाले हर एक वीडियो आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक साथ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।